मैं ये भी रिकॉर्ड आपके लिए किया हूँ कि ये जो मशीन को, ये सैमसंग का आपको बोल रहे थे ना 𝗪𝘀𝗵𝗏, ये देखो ये 𝗪𝘀𝗵𝗏 का मॉडल, ये मशीन में ना आप कोई भी मशीन को आप डायरेक्ट मोटर चलाना है, ये जो भी है आपके लिए ये वीडियो रिकॉर्ड किया हूँ। इनलेट वाल्व चला सकते हैं, इसमें मोटर भी आप जो साइड का है चला सकते हैं। ये देखिए ये 2 कनेक्टर है इसका, ये जो है इनलेट वाल्व का कनेक्टर है, ये मोटर वाल्व का कनेक्टर है। इसमें आपको जैक नहीं लगाना है ये सब, ठीक है। मैं ये रिकॉर्ड किया हूँ। ये वायर जो है शॉर्ट करेंगे डायरेक्ट, और ये पिन डायरेक्ट शॉर्ट करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। ये देखो ये वाला पिन यू किया गया, और ये पिन ये देख रहे हो ना, और ये देखो मोटर चल रहा है डायरेक्ट, ठीक है। तो ये डायरेक्ट बिना पीसीबी ऑन किए ऐसा चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसमें इनलेट वाल्व भी चेक कर सकते हैं, ड्रेन वाल्व भी चेक कर सकते हैं, और ये मोटर भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलो बाय। Welcome to Raj Airconditioner. We are washing machine experts and the best refrigerator mechanics. Call us today. Welcome repair or having washing machine issues? Don't worry, Raj Airconditioner is here to help. We are experts in all appliance repairs. Call us for AC repair and installation. Welcome 𝗪𝘀𝗵𝗵 AC installation in 𝗪𝘀𝗵𝗵 Mumbai. Don't worry, Raj Airconditioner has you covered. We are also washing machine and experts. Call us at 09230 repair services.